नमस्ते फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ चंद्रामृत रस के बारे में, जो कि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसके बारे में बात करने वाली हूँ कि ये क्या है, इसकी डोसेज फॉर्म क्या है, कितने डोज में दिया जाता है, दैट इज़ इसकी मात्रा क्या है, इसके कंटेंट्स क्या है, इसको कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है और इसकी ख़ास बात क्या है। ये सारी चीज़ें आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इसके यूजेस से। सबसे पहले तो ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसमें कई तरीके के भस्म और आयुर्वेदिक प्लांट्स और औषधियाँ मिलाई गई हैं। जो कंटेंट्स हैं इसके, जैसे कि आप देख सकते हैं, काली मिर्च, पीपली, हरितकी, आंवला, बहेड़ा, दैट इज़ त्रिफला का कंटेंट है इसमें, सेंधा नमक है। भस्म में आप देख सकते हैं लौह भस्म है, अभ्रक भस्म है जो कि बहुत अच्छा कंटेंट माना जाता है, हड़ताल भस्म है जो कि ताम्र भस्म, जैसे आप जानते हो कॉपर हमारे लिए कितना अच्छा होता है, आयरन कितना अच्छा है, तो वो सारी चीज़ें हैं इसमें। जब भी एलोपैथिक मेडिसिन भी फेल हो जाती हैं तो चंद्रामृत अपना असर ज़रूर करता है, क्योंकि ये बेस्ट माना गया है इन ड्राई कफ, फीवर, लंग्स में कोई इन्फेक्शन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, एलर्जिक रिएक्शंस है, और इन सारी प्रॉब्लम्स में ये काम आता है। विद दिस, थैंक यू सब।